हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मेरे ड्रामास और स्टोरीज़ और मिस्टीरियस फैक्ट्स को खूब इंजॉय कर रहे होंगे जैसा कि मैंने आपको पहली वीडियोस में बताया था कि मैंने अपने घर की पुरानी कोटरी को खोला था जो 30-40 साल से बंद पड़ी थी और उसमें से मुझे बहुत ही पुरानी चीज़ें मिली थी जिसमें एक सिल टैन थी जो बहुत ही हैरान हैरानकुन थी इसके ऊपर मैंने मुकम्मल वीडियो बनाई है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो मैंने आपको लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन में और दूसरी वीडियो दूसरी चीज जो हमें मिली थी वो था हमारा मिनी टी जो बहुत ही हैरत अंगेज था जिसने जो मुझे बहुत हैरान किया था और अगर आपने वो भी नहीं देखा तो उसका लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आज तीसरी चीज जो हमें उस ला कोठरी में मिली थी पुरानी कोठरी में वो है एक बेलना जो पुराने वक्तों में यूज़ किया जाता है अगर आप चैनल में नहीं है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो चलते हैं पुरानी कोठरी की तरफ हमने पुरानी कोठरी का दरवाज़ा खो रहे हैं अंदर बहुत ही ज़्यादा अंधेरा है कुछ नज़र नहीं आ रहा लेकिन मुझे मेला ढूंढने की कोशिश करा क्योंकि लाइट भी गई हुई है पुराने घर में लाइट नहीं होती हमारे और फिर हम मैंने अपने मोबाइल की टॉर्च ऑन की तो सामने मुझे कोई चीज़ पड़ी नज़र आई तो मैं उसे उठाकर बाहर ले आया बाहर आया तो ये एक लकड़ी सी थी जब मैंने अपनी मामा से पूछा ये क्या है तो उन्होंने मुझे बताया ये एक बेलना है जिस पुराने वक्त में इसे बेलना कहा जाता था इस वक्त में इसे इंग्लिश में पता नहीं क्या कहा जाता है ये देखिए ये कितना गंदा हुआ हुआ है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा पुराना है इस जंग, जंग इसमें जाले लगे हुए हैं और बहुत ही गंदा हुआ हुआ है तकरीबन चालीस पैंतालीस साल पुराना है ये देखें ये इसका हैंडल है और ये ऊपर इसके ये देखिए कितना ज़्यादा लकड़ी ख़राब हो चुकी है लेकिन अभी तक टूटी नहीं है अभी तक वैसे ही मज़बूत है मैंने इसको हाथ लगा के देखा है अभी तक ये वैसे की वैसे ही है आप देख सकते हैं ये देखें कितना ही पुराना लग रहा है ये पुरानी चीज़ें होती हैं जो दादा पड़दा दादा लोग यूज़ करते थे जब मशीनरी नहीं होती थी देखिए इससे कपास भी है मैंने मम्मा से पूछा है उन्होंने अभी बताया मुझे कि ये इसमें अंदर से कपास डालते हैं और कपास को ये बिल्कुल प्रेस कर देता है जो रज़ाइयों में और हम तलाइया यूज़ करते हैं उसके अंदर ये डालते हैं कपास इसके अंदर डालते हैं ऊपर ये लोहा सा लगा हुआ है नीचे इसके लकड़ी लगी हुई है देखिए अभी भी इसके अंदर कपास है ये पुराने ज़माने की ही है ये देखिए डिज़ाइन चेक करें पुराने ज़माने की लोग किस तरह करते थे जब मशीनरी नहीं होती थी देखें ऊपर ये लोहा लगा है अभी भी बहुत मज़बूत है और नीचे लकड़ी लगी हुई है आप देख सकते हैं ये इसका हैंडल लगा हुआ है हैंडल इसका जाम हो चुका है लेकिन ये चल रहा है लेकिन ये साथ इसकी इधर मुट्ठी होती थी जिसे हम पकड़ सकते थे लेकिन वो टूट चुकी है पता नहीं कैसे टूटी होगी लेकिन ये देखिए अब ऐसे घुमा रहा हूँ तो ऐसे घूमता है आप देख सकते हैं खुद इसको ये कितना प्यारा लग रहा है एक मशीन लग रही है जो आजकल तो सारा काम मशीनों ने ले लिया है इंसानों का तो कोई काम रहा नहीं गया बस एक चीज़ डालो अब तो कपड़े भी धुलना होने हो तो मशीन में डालो तो धुल जाते हैं लेकिन पहले लोग सारा काम ख़ुद करते थे देखें इसको कितनी मेहनत लगती थी इसको दा... कोई करता होगा अभी हम इसको ट्राई करते हैं ये हमने थोड़ी सी कपास ली है हमने कपास इसके अंदर ढाल कर हम देखते हैं चला कर ये कैसे चलता है इसकी ये कपास हमने ली है बहुत मुश्किल से मैंने बाजार से मंगवाई है इसको थोड़ी सी कपास ही ली हमें ये इसके अंदर हम ऐसे करके डालते हैं इसको ये देखें इसके अंदर ऐसे डालते हैं ऊपर से फिर हैंडल को ऐसे घुमाते हैं आप खुद देख सकते हैं जब हैंडल को घुमाते हैं तो ये इस तरह का पास निकलती है इसके अंदर से ये देखें ये नीचे गिर चुकी है हम दोबारा ट्राई करते हैं इसको ये देखें बहुत ज़ोर लग रहा है क्योंकि काफ़ी पुराना हो गया है तेल वगैरह भी नहीं लगाया है इसको कभी शायद इस वजह से ये देखें कपास बिल्कुल प्रेसों को निकल रही है पीछे से तकरीबन इरेगुलर कपास बिल्कुल ही मैनर में आ रही है जो रज़ाइ तलाइया में हम बाद में यूज़ करते हैं आप देख सकते हैं खुद इसको ये देखें ये देखिए कितना प्यारा है इसको ये प्रेस हो रहा है ऐसी चीज़ें हमें देखती रहनी चाहिए घर में ढूंढनी चाहिए अगर आपको पता इसके बारे में कुछ और मालूम हो तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी चाहिए चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा हाफिज़